आराम से अबे सॉरी ये पकड़ दिया मालिक, कुत्ते नौकरी से निकाल देगा। अबे फिल्लू तेरे साथ मेरे को काम करने में बहुत मज़ा आता है, मेरे को भी आता है। तो अबे सॉरी ये क्या कर दिया, मेरे को हीट करने के लिए कहा था तूने यहाँ से, और पीछे कर। अबे कुत्ते तूने पूरी दीवार गिरा दी, अब तू गया। अरे इस बार नहीं होनी चाहिए कुछ गलती। अबे ये तो पानी में गया कुत्तों, अब ये तो मारे निकाल देगा बेटा, नीचे तेरे काम हो गया। अबे अरे और मार दिया कुत्ते ने। पापा लगी तो नहीं, लो गाजर खा लो। अरे कुत्ते गाजर खा दी। चल ठीक है चलते अंदर, लाइक एंड सब्सक्राइब।